दोस्तों ऑप्टिकल फाइबर केबल होता क्या है, ऑप्टिकल फाइबर केबल के जरिए कम्युनिकेशन कैसे होता है और ऑप्टिकल फाइबर केबल के फायदे क्या है, इन सब चीजों के बारे में आपको इसी वीडियो पे बताऊंगा। दोस्तों मैं हूं अभिनव, स्वागत करता हूं आपके अपने ही चैनल एडीज ट्यूटोरियल्स पे। तो आइए जानते हैं। दोस्तों ऑप्टिकल फाइबर केबल या फिर फाइबर ऑप्टिक केबल एक केबल होता है जिसमें कि बहुत सारे ऑप्टिकल फाइबर्स या ऑप्टिकल फाइबर एलिमेंट्स होते हैं जो कि लाइट ट्रैवल करते हैं, लाइट को कैरी करते हैं। अब ऑप्टिकल फाइबर्स होते क्या है? ऑप्टिकल फाइबर्स दोस्तों ट्रांसपेरेंट फाइबर्स होते हैं जो कि ड्राइंग ग्लास या फिर सिलिका से बना होता है। तो हर एक ऑप्टिकल फाइबर्स जो कि वो केबल में है, तो हर एक ऑप्टिकल एलिमेंट दोस्तों प्रोटेक्टेड होता है उसमें लेयर के जरिए। तो उसमें प्लास्टिक लेयर होता है, प्लास्टिक लेयर के जरिए हर एक एलिमेंट वो कोटेड होता है। अब जो केबल है, केबल में एक सिलिंड्रिकल शेप का होता है जिसको हम कोर बोलते हैं। तो वो पूरी तरह वो रन करता है अलोंग द साइड ऑफ जो केबल है, तो पूरी तरह वो रन करता है। दूसरे लेयर में जो है वो क्लैडिंग है। तो क्लैडिंग दोस्तों क्योंकि दोनों लेयर में रिफ्रैक्टिव इंडेक्सेस डिफर करते हैं, तो इसलिए क्लैडिंग लेयर में होता यह है कि वो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन को वो बढ़ावा देता है। तो वहां पे वो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है। तो क्लैडिंग दोस्तों, क्लैडिंग लेयर जो है वो पॉलीमाइड से कोटेड है ताकि वो जो फाइबर्स है, फाइबर्स को वो डैमेज होने से रोके। दोस्तों ऑप्टिकल फाइबर केबल के बारे में तो आप जान चुके हो, तो अब जानते हैं किस तरह ऑप्टिकल फाइबर केबल के जरिए कम्युनिकेशन होता है। तो दोस्तों ऑप्टिकल फाइबर जो कम्युनिकेशन होता है वो होता ही है कि आपके जो डेटा है, जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल है वो कन्वर्ट होता है ऑप्टिकल सिग्नल में या फिर लाइट में कन्वर्ट होता है। तो वो एक पल्स के जरिए ट्रांसमिट करता है ऑप्टिकल फाइबर केबल के अंदर। तो इसके 4 एलिमेंट होते हैं दोस्तों। पहला एलिमेंट होता है ट्रांसमीटर। दोस्तों जो ट्रांसमीटर है सबसे सिंपलेस्ट डिवाइस है एलईडी, लेकिन ये जो एलईडी है ये सिर्फ शॉर्ट रन्स के लिए यूज होते हैं जिसमें एफिशिएंसी बहुत कम है। तो ये जो इनपुट आपका जो आता है, जो इनपुट है उसका सिर्फ 1% ही ऑप्टिकल फाइबर में जाता है अगर आप एलईडी यूज करते हो। तो ये शॉर्ट रन्स के लिए ठीक है। इसका एडवांटेज, जो मेन एडवांटेज है कि ये बहुत चीप है, बस इसीलिए ही ये यूज होता है। लेकिन अगर आप लॉन्ग रन में यूज करना चाहते हो, अगर आप एफिशिएंटली यूज करना चाहते हो, तो लेजर ही यूज होता है। लेजर के जरिए आप लॉन्ग रन में आप ट्रांसमिट करते हो, जो ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन करते हो आप लेजर के जरिए करते हो। दोस्तों क्योंकि लेजर लाइट जो है वो डायरेक्शनल है, तो ये बहुत ही एफिशिएंट है, ये हाई एफिशिएंट है। तो लॉन्ग टर्म कम्युनिकेशन के लिए, लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन के लिए लेजर लाइट बहुत ही एफिशिएंट है, बहुत एफिशिएंटली यूज होता है। और ये वन डायरेक्शनल है, तो ये बहुत अच्छा रहता है लॉन्ग डिस्टेंस के लिए। दोस्तों दूसरा एलिमेंट ऑप्टिकल फाइबर केबल ही होता है। तो वो जो केबल है कम्युनिकेशन के लिए जरूरी है, तो दूसरा एलिमेंट वही है। तीसरा जो है वो है रिपीटर्स या फिर एम्पलीफायर्स। दोस्तों होता यह है कि अगर आप लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेट करते हो, लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन में होता यह है कि एटेन्यूएशन होता है। मतलब एटेन्यूएशन का मतलब वीकनेस रहता है, सिग्नल में कुछ लॉस होता है और ज्यादा से ज्यादा आपका लाइट का डिस्टॉर्शन रहता है। डिस्टॉर्शन जो होता है लाइट में, तो उसको ओवरकम करने के लिए रिपीटर्स या फिर एम्पलीफायर्स यूज होते हैं। तो इसमें ऑप्टोइलेक्ट्रॉनिक जो रिपीटर्स है वो यूज होते हैं। तो इसके जरिए आपका जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल है पहले वो कन्वर्ट होता है ऑप्टिकल सिग्नल में। अब ऑप्टिकल सिग्नल को आप फिर से इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करते हो ताकि वो डिस्टॉर्शन ना हो। फिर बाद में इसको फिर से इलेक्ट्रिकल सिग्नल में ये कन्वर्ट किया जाता है। तो ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक्स रिपीटर्स जरूरी है लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन के लिए। दोस्तों फोर्थ और फाइनल एलिमेंट रिसीवर ही है। आपके जो डेटा आता है ऑप्टिकल फाइबर के जरिए वो ऑप्टिकल फॉर्म में होता है। तो कुछ होना चाहिए एक रिसीवर एंड पे जो ऑप्टिकल को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर सके। तो फोटो डिटेक्टर्स होते हैं जो ऑप्टिकल सिग्नल जो है उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करते हैं और ट्रांसमिट और वहां से एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं आपके जो डेटा है। तो फोटो डिटेक्टर्स जो है वो सेमीकंडक्टर डिवाइसेस होते हैं। यहाँ पे फोटो ट्रांजिस्टर्स यूज नहीं होते क्योंकि इसकी स्पीड उतनी नहीं रहती है। तो बस रिसीवर जो है वो आपका एंड एलिमेंट ही है। अब जो मेन एडवांटेजेस पे आते हैं दोस्तों, जो ऑप्टिकल फाइबर का जो मेन एडवांटेज है वो है ये आपको ज्यादा बैंडविड्थ प्रोवाइड करता है एक मेटल केबल के मुकाबले। और इसका जो पावर है इसमें ज्यादा पावर लॉस नहीं रहता है। ये सिक्योरिटी पर्पज में भी अच्छा है क्योंकि इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन कुछ होते नहीं है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक
इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी का रेडिएशन नहीं होता है, तो इसलिए इसको टैप करना भी बहुत मुश्किल होता है। यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस नहीं रहता है कुछ भी। इसकी जो डेटा ट्रांसमिट करने की जो कैपेसिटी रहती है, तो इसमें डेटा ट्रांसमिट करने का कैपेसिटी ऑलमोस्ट 4.5 टाइम्स रहता है अगर हम कंपेयर करेंगे कॉपर वायर को, तो उसके जरिए ये ज्यादा साइज है इन टर्म्स ऑफ डेटा, और ये बहुत फ्लेक्सिबल भी है। तो दोस्तों ये सब रहा ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन के बारे में, इसके एडवांटेजेस क्या है, इसके फायदे सब क्या है और क्या होता है ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन में। आशा करता हूं आपको समझ में आया, जो बेसिक ऑप्टिकल फाइबर का कॉन्सेप्ट है वो आपको समझ में आया। अगर आपको अच्छा लग रहा है ये वीडियो तो प्लीज लाइक और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल पर, ताकि मैं आपके लिए ज्यादा से ज्यादा टेक्नोलॉजी रिलेटेड चीजें लेके आऊंगा। आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू।